नेक्स्ट वन इज डीकंपोजिशन रिएक्शन। So what is a decomposition reaction in which reactant decompose to give more than one product, right? For example, if you have lead nitrate, which is PbNO3 twice, this decomposes to give lead oxide plus nitrogen dioxide plus oxygen. And then you have to balance this to make the reactants equal to the number of products, right? This is a decomposition reaction in which a single reactant decomposes to give off more than one product. Then is single displacement reaction. Single displacement reaction in which the metal which is more reactive that displaces the one which is less reactive. Suppose you have zinc, and if you react the zinc with copper sulfate, you'll get zinc sulfate and copper. So what is zinc doing here? This zinc is displacing this copper from copper sulfate solution. So only one element is involved in the displacement. Only one ion is involved in the displacement. So we call this single displacement reaction. Another one is double displacement reaction, in which two ions are involved in the displacement. Like if I have AgNO3, which is silver nitrate, and I put NaCl in it, what will happen? This Ag positive and Na positive, they displace each other, and this negative ion change their position, and we get AgCl plus NaNO3. If we compare the reactivity of silver and sodium, sodium being more reactive can displace Ag positive from its solution, and these ions exchange their position, so we get AgCl and NaNO3. So these are the main type of reactions which we study in this chapter. But the important topic in this is the balancing part. So we'll do the balancing part of few reactions. Right? So we'll start with the balancing. So the main purpose to balance a reaction is that every reaction follows the law of conservation. So every reaction has to be balanced because it has to follow the law of conservation. That is, a number of reactant molecules should be equal to number of product molecules always, right? So suppose I have this reaction, please write down and we'll try to balance this. This is C3H8. You react this with oxygen. Now this gives you carbon dioxide and water, right? This is our reaction. We'll be balancing this, but before that I would like to tell you that this is called combustion reaction. Whenever any carbon compound is allowed to react with oxygen, it undergoes combustion, and it always gives carbon dioxide and water. जब भी किसी हाइड्रोकार्बन की या कार्बन के कंपाउंड की, ऑर्गेनिक कंपाउंड की, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन या एल्कोहल, इनमें से किसी की भी ऑक्सीडेशन होती है, कंबशन होती है. कंबशन मींस हीटिंग इन द प्रेजेंस ऑफ एयर. एयर में क्या है? ऑक्सीजन. तो जब किसी भी हाइड्रोकार्बन की कंबशन, दिस इज कंबशन रिएक्शन, हीटिंग इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, यू ऑलवेज गेट CO2 एंड H2O, एंड अ ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज इवॉल्व्ड.
So for balancing this, we'll write number of elements. What are the elements we have here? Carbon, hydrogen, and oxygen. Write down how many number of atoms are present on LHS and how many atoms of this is present on RHS. So if I calculate, I have 3 carbon atoms here, 8 hydrogen atoms here, and 2 oxygens here. In right hand side, I have 1 carbon, I have 2 hydrogens, and 2 plus 1, 3 oxygens on right hand side. So first of all, we'll write the actual number of atoms present on LHS and RHS. Then we try to balance them. Then we try to make them equal. So if I talk about carbon, I have 3 carbons here, but just 1 here. Right. So what I would do is I'll multiply this with 3 to make the carbons 3. See, agar mere paas CO2 aise hai, main kabhi bhi 3 aise nahi put kar sakti hu. इसको हम बोलते हैं एटॉमिसिटी, ठीक है? और इसको जो हम इसके पहले लिखते हैं उसको हम बोलते हैं कॉफिशियंट, ठीक है? तो हम सिर्फ कॉफिशियंट एलिमेंट का चेंज कर सकते हैं, उसका एटॉमिसिटी नहीं चेंज कर सकते हैं. तो मुझे अगर 3 से मल्टीप्लाई करना है, आई कैन नॉट राइट दिस इन सबस्क्रिप्ट, आई हैव टू राइट दिस इन द प्लेस वेयर द कॉफिशियंट इज रिटन, ठीक है? तो मैं यहाँ पर 3 से इसको मल्टीप्लाई करूंगी. लेकिन जब भी आप कॉफिशियंट कुछ भी मल्टीप्लाई करते हो, इसका मतलब है इसमें 3 से तो मल्टीप्लाई, ये कार्बन से तो मल्टीप्लाई होगा ही, साथ में ये 3 ऑक्सीजन से भी मल्टीप्लाई होगा. दैट मींस इफ यू राइट हियर 3 CO2, तो इसका मतलब अब आपके पास कार्बन 3 हो गए, लेकिन इसी कंपाउंड में, सेम कार्बन डाइऑक्साइड में, नंबर ऑफ ऑक्सीजन विल बी 6, ठीक है? तो कार्बन तो आपके पास इसमें 3 है, लेकिन अब ऑक्सीजन का नंबर 6 हो गया. यहां पर 1 मोर, तो टोटल आपके पास 7 ऑक्सीजन एटम्स हो गए, ठीक है? तो ये अभी इसकी जगह आपके पास पहले 3 थे, अब ये 7 हो गए, और अब ये आपके पास 1 से 3 हो गया, ठीक है? नाउ कार्बन इज डन. नेक्स्ट एलिमेंट है हमारे पास हाइड्रोजन. हाइड्रोजन एटम्स मेरे पास यहाँ पर 8 है और यहाँ पर जस्ट 2 हाइड्रोजन आ गए. सो मैं क्या करूंगी, हाइड्रोजन एटम्स को यहाँ पर इक्वल करने के लिए आई मल्टीप्लाई दिस विथ 4, राइट? अब अगर मैं इसको 4 से मल्टीप्लाई कर देती हूँ, टोटल नंबर ऑफ हाइड्रोजन यहाँ पर 8 हो जाते हैं. लेकिन लाइक आई टोल्ड यू, यहाँ पर जो कॉफिशियंट होगा वो हाइड्रोजन के लिए भी है, ऑक्सीजन के लिए भी है. तो अब अगर आप टोटल ऑक्सीजन देखोगे तो यहाँ 6 और यहाँ टोटल 4, मतलब अब आपके पास टोटल ऑक्सीजन एटम्स जो हैं वो 10 हो गए, ठीक है? अच्छा, तो अब मुझे यहाँ पर भी इसको 10 करना पड़ेगा, तो मुझे इधर इसको 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी यहाँ पर ये टोटल ऑक्सीजन एटम्स 10 होंगे, ठीक है? सो मुझे एक एक करके एलिमेंट को देखना है, जो भी चेंज होगा, ठीक है, इनके कॉफिशियंट्स में जो भी चेंज होगा, आप पुराने वाले को सर्कल करते रहो कि ये फिनिश हो गया, अगला वाला एलिमेंट इस तरह से आप लिखते रहोगे, जो भी नंबर इसका कॉफिशियंट होगा उसके आगे लिखते रहना, ताकि लास्ट वाला आपको पता चले आपको इसको सेम करना है. अब आप इस इक्वेशन को देखो और चेक करो, क्या अब ये बैलेंस है? यहाँ पर 3 कार्बन एटम्स, यहाँ पर भी 3 कार्बन एटम्स, यहाँ पर 8 हाइड्रोजन, यहाँ पर भी 8 हाइड्रोजन, और यहाँ पर 10 ऑक्सीजन एंड यहाँ पर 6 इसमें और 4 इसमें, 10 ऑक्सीजन एटम्स, 10 ऑक्सीजन एटम्स इन टोटल हमारे पास हो जाएंगे, राइट? तो दिस इक्वेशन इज बैलेंस्ड.
अब आप ट्राई करना, मैं सेकेंड इक्वेशन लिखती हूँ, आप ट्राई करना उसको, पहले LHS और RHS लिखना। आई गिव यू सम टाइम, अगर आप कर सके तो गुड इनाफ, अदरवाइज आई हेल्प यू डूइंग दैट। ओके, सो सेकेंड इक्वेशन इज, दिस इज Fe2O3, Fe2O3 प्लस एल्यूमिनियम गिव्स यू Fe प्लस Al2O3, राइट, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। नाउ LHS एंड RHS में नंबर ऑफ एटम्स लिखो। This is your LHS, this is your RHS. You have three different elements here. You have iron, you have oxygen, and you have aluminium. Similarly, here also, iron, then oxygen, and then aluminium. So, how many atoms of iron you have here? You have two iron atoms. Number of oxygen atoms is three. And aluminium is just one, right? And on the right-hand side, number of iron atoms is one, oxygen is three, and aluminium is two. Try balancing it. Try making equal. पहले सबसे पहले do it for iron, then do it for oxygen, do it for aluminium. अगर किसी भी एलिमेंट का चेंज होता है ड्यूरिंग दिस, क्योंकि कॉफिशियंट्स आई टोल्ड यू कॉमन होते हैं, तो दूसरे एलिमेंट के लिए चेंज हो जाते हैं कॉफिशियंट, तो उसके लिए आपको फिर से देखना पड़ता है, रीचेक करना पड़ता है कि एक एलिमेंट की वजह से दूसरे एलिमेंट की बैलेंसिंग में प्रॉब्लम तो नहीं है। हुआ किसी ने किया, रेज योर हैंड्स जो कर पाए बैलेंसिंग, जिनका हो गया। ओके गुड, सो यू हैव आयरन हियर, वन एटम है, सो इफ आई मल्टीप्लाई दिस आयरन हियर विद टू, दिस बिकम्स टू, ठीक है। अब ये वन खत्म हो गया, ये टू हो गया, क्योंकि मैंने कॉफिशियंट टू कर दिया। अब ऑक्सीजन यहाँ पर आपके पास थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, तो वी थिंक दैट दिस इज ऑलरेडी बैलेंस्ड। बट जब हम एल्यूमिनियम को बैलेंस करेंगे, आई जस्ट हैव वन एल्यूमिनियम हियर, बट आई हैव टू एल्यूमिनियम एटम्स हियर, सो आई मल्टीप्लाई टू विद दिस, ठीक है। तो इसका एल्यूमिनियम यहाँ पर अभी टू आ गया, यहाँ पर भी टू आ गया, कुछ चेंज हुआ बैलेंसिंग में? इज दिस द फाइनल बैलेंसिंग? रेज योर हैंड्स इफ इट इज करेक्ट। ओके, वी हैव सेम नंबर ऑफ आयरन एटम्स, सेम नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स, एंड सेम नंबर ऑफ एल्यूमिनियम एटम्स इन दिस। ओके, सो विल डू द थर्ड वन नाउ। So the third equation is you have this NaOH plus H2SO4. This gives you Na2SO4 plus H2O. Can you tell me what type of reaction is this before balancing this? What type of reaction is it? This is neutralization reaction. NaOH is a base. H2SO4 is acid. So whenever an acid reacts with base, you get salt plus water. Acid plus base gives you salt plus water. This is called neutralization reaction. ठीक है, दिस इज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ओके, एल एच एस हियर एंड राइट डाउन आर एच एस हियर एंड नंबर ऑफ एटम्स, दिस टाइम यू हैव सोडियम,
You have oxygen, you have hydrogen, you have sulfur. Written, write down the number of sodium on both sides. यहाँ पर भी लिखो सोडियम, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, सल्फर, यही चार तरह के एलिमेंट्स इसमें प्रेजेंट हैं। सो नंबर ऑफ सोडियम एटम जस्ट वन, ठीक है, यू हैव वन सोडियम एटम हियर। ऑक्सीजन फोर इन सल्फ्यूरिक एसिड, वन इन NaOH, यू हैव फाइव ऑक्सीजन एटम्स हियर। हाइड्रोजन टू इन सल्फ्यूरिक एसिड, वन इन NaOH, सो यू हैव थ्री हाइड्रोजन हियर एंड जस्ट वन सल्फर एज H2SO4, ठीक है। देन दिस साइड यू हैव Na2SO4, तो टू सोडियम, देन यू हैव फोर ऑक्सीजन एंड वन देयर, तो फाइव ऑक्सीजन, देन यू हैव टू हाइड्रोजन एंड यू हैव वन सल्फर हियर, राइट। सो सबसे पहले सोडियम को बैलेंस करने के लिए मुझे इधर टू से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। सो टू से मल्टीप्लाई किया तो ये सोडियम हो गया टू, लेकिन इसको टू से मल्टीप्लाई करने की वजह से ये कॉफिशियंट इनके साथ भी जाएगा। नाउ आई रिकैलकुलेट नंबर ऑफ ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन्स हियर, ठीक है। तो यहाँ पर टू प्लस फोर, टोटल मेरे पास सिक्स ऑक्सीजन एटम्स हो गए, और हाइड्रोजन टू प्लस टू, अब टोटल मेरे पास फोर हाइड्रोजन एटम्स हो गए, ठीक है, क्योंकि एक कॉफिशियंट चेंज होने से उनका नंबर चेंज हो गया, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, तो सोडियम तो वी हैव गॉट दिस बैलेंस्ड नाउ, राइट। देन कम्स हाइड्रोजन, यस, यू हैव टू हाइड्रोजन दैट साइड एंड यू हैव फोर हाइड्रोजन हियर। सो इफ आई मल्टीप्लाई दिस हाइड्रोजन विद टू, दिस नंबर चेंजेस टू फोर, लेकिन अभी टोटल ऑक्सीजन आप देखोगे तो टोटल ऑक्सीजन इसका सिक्स हो जाएगा, क्योंकि मुझे रिकैलकुलेट करना पड़ेगा, बिकॉज ये कॉफिशियंट हाइड्रोजन के साथ भी है और ऑक्सीजन के साथ भी है, ठीक है। सो अब मेरे पास सिक्स ऑक्सीजन आ गए बोथ साइड, सो दिस इज बैलेंस्ड। मेरे पास फोर हाइड्रोजन आ गए बोथ साइड, सो दिस इज बैलेंस्ड। एंड सल्फर दोनों साइड एक है, सो दिस इज बैलेंस्ड। रीचेक करो इक्वेशन, अब ये बैलेंस हो गई। रेज योर हैंड इफ यू गॉट इट, इफ यू अंडरस्टूड कैसे किया बैलेंस। ओके, एनी क्वेश्चंस, कुछ पूछना है आपको? यू कैन आस्क योर टीचर, कम फॉरवर्ड एंड आस्क योर क्वेश्चंस इफ यू वांट। नहीं है क्वेश्चंस तो राइट डाउन नेक्स्ट इक्वेशन फॉर बैलेंसिंग। ओके, सो नेक्स्ट इक्वेशन इज KClO3, दिस गिव्स यू KCl प्लस O2, राइट। तो अगेन आई विल राइट एटम्स ऑन लेफ्ट हैंड साइड हियर एंड राइट हैंड साइड हियर। आई हैव पोटेशियम, आई हैव कैल्शियम एंड ऑक्सीजन ऑन द साइड एंड पोटेशियम, क्लोरीन एंड, सॉरी आई थॉट आई कॉल्ड कैल्शियम, दिस इज क्लोरीन एंड ऑक्सीजन ऑन दिस साइड। सो आई जस्ट हैव वन कैल्शियम एटम हियर, वन क्लोरीन, वन पोटेशियम, वन क्लोरीन एंड थ्री ऑक्सीजन हियर, एंड वन पोटेशियम, वन क्लोरीन एंड टू ऑक्सीजन एटम्स हियर। So, how do I balance this? Can anybody suggest?
अभी यहाँ पर इनिशियली तो मुझे पोटेशियम एंड क्लोरीन दोनों सेम लग रहे हैं, तो आई हैव टू बैलेंस दिस क्लोरीन ऑक्सीजन फर्स्ट. तो ऑक्सीजन के लिए आई हैव थ्री हियर एंड आई हैव टू हियर, राइट. सो अगर ऑड नंबर है यहाँ पर तो मैं इसको इवन का ही मल्टीपल बना सकती हूँ, ये टू के फॉर्म में, ओ टू को तो मैं चेंज नहीं कर सकती, तो जिस भी नंबर से मैं मल्टीप्लाई करूंगी वो तो इवन ही बनेगा, ठीक है. तो सपोज अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई करती हूँ तो ये ऑक्सीजन कितना बन जाएगा, फोर बन जाएगा, ठीक है. लेकिन मैं यहाँ पर इस साइड तो थ्री है, तो थ्री को मैं क्या करूंगी, थ्री तो कुछ नहीं हो सकता, तो मैं क्या करती हूँ इस साइड इसको टू से मल्टीप्लाई करके देख लेती हूँ ताकि मुझे ये इवन में मिल जाए, ठीक है. अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई करती हूँ, दिस बिकम्स टू, दिस बिकम्स टू एंड दिस बिकम्स सिक्स, ठीक है. तो अब मैं यहाँ पर इस साइड इसको सिक्स करने के लिए इधर थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो ये सिक्स हो जाएगा, राइट. ऑक्सीजन बैलेंस हो गया. यहाँ केसीएल है, इसको टू से मल्टीप्लाई करूंगी तो पोटेशियम भी मेरे पास टू हो जाएंगे और क्लोरीन भी मेरे पास टू हो जाएगा. नाउ इज इट बैलेंस्ड? तो जहां पर भी आपको ऑक्सीजन को बैलेंस करना है, रिमेम्बर कि आप ऑड नंबर अगर आपके पास है उसको अगर आप इवन में चेंज कर दो तो उधर वो ऑड नंबर से आप मल्टीप्लाई करके उसको बैलेंस कर सकते हो. एंड टेल मी व्हाट काइंड ऑफ रिएक्शन इज दिस, यू हैव डन द वेरियस टाइप्स ऑफ रिएक्शन, व्हाट टाइप ऑफ रिएक्शन इज दिस? केसीएल इट इज डीकंपोजिशन रिएक्शन, वी हैव डीकंपोज्ड KClO3 देन दिस, ठीक है. ओके, एनी क्वेश्चंस रिगार्डिंग बैलेंसिंग ऑफ इक्वेशंस? इफ यू वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग, इफ यू वॉन्ट टू बैलेंस एनी अदर इक्वेशन, यू कैन टेल मी, अदरवाइज विल प्रोसीड विथ कोरोजन. ओके, व्हाट इज कोरोजन, किसको बोलते हैं कोरोजन? So write down what is corrosion. It is process of, it is process of slowly heating up of metals, heating up of metals by किस किस चीज से कोरोजन हो सकता है? गैस से हो सकता है. और किस वजह से कोरोजन हो सकता है? वाटर वेपर से. ठीक है, और किस वजह से कोरोजन हो सकता है? अगर जो एलिमेंट है उसके बाहर कुछ लेयर्स बन जाए, जैसे कि ऑक्साइड या फिर सल्फाइड या फिर कार्बोनेट. ओके, ये जो मैंने तीनों वर्ड्स लिखे, यू शुड रिमेम्बर थ्री मेटल्स विच अंडरगो करोजन एंड गिव कंपाउंड्स लाइक ऑक्साइड, सल्फाइड एंड कार्बोनेट. करोजन सिर्फ आयरन का नहीं होता, स्पेसिफिकली करोजन ऑफ आयरन इज कॉल्ड रस्टिंग. क्या आयरन की करोजन को रस्टिंग बोलते हैं. रस्ट का फॉर्मूला होता है Fe2O3XH2O. अदरवाइज करोजन एक जनरल टर्म है हर तरह के मेटल के लिए. इट इज ईटिंग अप ऑफ मेटल्स बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ गैस. अब गैस क्या करेगी, क्यों गैस करोजन कॉज करती है? गैस में क्या है, ऑक्सीजन है, तो वो मेटल को क्या कर देते हैं, ऑक्सीडाइज कर देता है, ठीक है. तो करोजन जो है वो मेटल को ऑक्साइड में चेंज कर देगा.
या फिर सल्फाइड में चेंज कर देगा। और अगर एयर के ऑक्सीजन के साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी है एयर में, तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड के साथ वो कंबाइन करता है और ऑक्सीजन के साथ भी कंबाइन करता है, तो वो मिलके उसका कार्बोनेट बना देता है। आप तीन एलिमेंट्स की करोजन पढ़ते हो, एक आप पढ़ते हो आयरन की, आयरन जब करोड होता है तो वो उसकी ऑक्साइड बनेगी Fe2O3, और साथ में उसके वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं। दिस इज फॉर्मूला ऑफ रस्ट, Fe2O3 और साथ में वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच्ड हैं, कितने भी हो सकते हैं, वी राइट इट एज XH2O। सल्फाइड के फॉर्म में सिल्वर की करोजन होती है, सिल्वर का वन पॉजिटिव चार्ज है और सल्फाइड का टू नेगेटिव, सो द फॉर्मूला ऑफ सिल्वर सल्फाइड इज Ag2S। एंड जो कॉपर है, कॉपर जो है उसकी करोजन कार्बोनेट ऑक्साइड भी बनाता है वो, लेकिन जो ग्रीन कलर की कोटिंग कॉपर पे होती है, दैट इज बिकॉज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कार्बोनेट। ठीक है, तो कॉपर का कार्बोनेट उसकी करोजन को प्रेजेंट करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट आर द कॉजेज ऑफ करोजन, सो यू कैन राइट दैट कॉजेज ऑफ करोजन जो है, दैट इज प्रेजेंस ऑफ गैस, प्रेजेंस ऑफ मॉइस्चर, प्रेजेंस ऑफ इम्प्योरिटीज। जो आपके मेटल्स हैं, अगर उसमें इम्प्योरिटीज हैं तब भी इट लीड्स टू करोजन। इसके साथ साथ आपने वाटर वेपर और मॉइस्चर एक ही चीज है, लेकिन कुछ एसिड्स की प्रेजेंस की वजह से और हाई टेम्परेचर की वजह से भी करोजन कॉज होती है। दैट कॉजेस बिकॉज ऑफ टेम्परेचर आल्सो एंड प्रेजेंस ऑफ एसिड्स आल्सो मेक्स थिंग करोड। ठीक है, ओके। जो आपने ये कोटिंग की सॉरी जो आपने ये रस्टिंग के फॉर्मूलाज पढ़े, इनमें इनका कलर भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि जो आयरन की ऑक्साइड Fe2O3 आपने पढ़ी, उसका कलर होता है रेडिश ब्राउन। दिस रस्ट इज रेडिश ब्राउन इन कलर, राइट। ये जो सिल्वर का सल्फाइड होता है Ag2S, दिस इज ब्लैक इन कलर। एंड जो कॉपर का कार्बोनेट होता है, दिस इज ग्रीन इन कलर। सो यू शुड रिमेम्बर द कलर, यू शुड रिमेम्बर द कंपाउंड एंड द फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड, राइट। ओके, व्हाट आर द इफेक्ट, ये तो कॉजेज हो गए, ठीक है, ये उसके कंपाउंड्स हो गए जो बनते हैं, ठीक है। नाउ व्हाट आर द इफेक्ट्स ऑफ करोजन, क्या इफेक्ट्स हैं करोजन के, क्या डैमेज होता है करोजन से। डैमेज होता है अगर कार खड़ी है बाहर बारिश में और उस मॉइस्चर में वो काफी दिन तक मॉइस्ट होने की वजह से करोड हो जाती है, तो इट कॉजेस डैमेजेस टू कार्स, टू ब्रिजेस। ठीक है, लोहे के ब्रिज होते हैं, आयरन उसपे मॉइस्चर अब्सॉर्ब करके रस्ट कर जाती है, अगर इम्प्योरिटीज होंगी उसमें तब भी वो रस्ट कर जाएगी, तो ब्रिज खराब हो जाएगा, टूट जाएगा जल्दी। ठीक है, सो इट कॉजेस डैमेज टू बिल्डिंग्स, कार, ये सबको डैमेज कॉज करती है। ठीक है, यू कैन राइट दिस इन इफेक्ट्स ऑफ करोजन। ओके, नेक्स्ट इज रेंसिडिटी। होप यू हैव रिटन इट, इफ यू वांट टू राइट इट, शुड आई प्रोसीड, रेज योर हैंड्स इफ आई कुड प्रोसीड फर्दर। Are you writing it or shall I proceed further? Raise your hands if I can rub it. All of you not raising your hands. Okay. Raise your hands if you're still writing. Oh, okay. A few students are still writing, so I'll wait for few seconds. Finish it. Then we'll start with rancidity.
आपको नोट आता है कोरोजन पे लिखने, तो आप प्रॉपर उसके टॉपिक्स बना के लिख सकते हो. यू कैन राइट द डेफिनेशन फर्स्ट, दैट इट इज प्रोसेस ऑफ स्लोली हीटिंग अप ऑफ मेटल्स. यू कैन राइट राइट द कॉजेज ऑफ कोरोजन, दैट प्रेजेंस ऑफ गैस, मॉइस्चर, इम्प्योरिटीज, टेम्परेचर, एसिड. यू कैन राइट द कंपाउंड्स विच आर फॉर्म्ड आफ्टर करोजन. इट मे बी इन द फॉर्म ऑफ ऑक्साइड, सल्फाइड एंड कार्बोनेट्स. यू कैन मेंशन द मेटल्स विद देयर एग्जाम्पल्स, दैट आयरन फॉर्म्स Fe2O3XH2O विच इज रेडिश ब्राउन इन कलर एंड दिस इज नोन एज रस्ट ऑल्सो. सिल्वर गिव्स ब्लैक कलर्ड सिल्वर सल्फाइड Ag2S, एंड कॉपर गिव्स ग्रीन कलर्ड कॉपर कार्बोनेट विच इज CuCO3. राइट, ओके. सो नेक्स्ट टॉपिक इज रेंसिडिटी. रेंसिडिटी, व्हाट डज रेंसिडिटी मींस? रेंसिडिटी इज दैट व्हेन फैट्स एंड ऑयल्स दे गेट ऑक्सीडाइज्ड, दैट इज कॉल्ड रेंसिडिटी. ओके, व्हेन फैट्स एंड ऑयल्स गेट ऑक्सीडाइज्ड, दैट इज कॉल्ड रेंसिडिटी. एंड व्हाट हैपेंस बिकॉज ऑफ इट? व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ रेंसिडिटी? दैट द टेस्ट एंड स्मेल ऑफ फूड चेंजेस. इफेक्ट इज दैट टेस्ट एंड स्मेल ऑफ फूड चेंजेस. राइट, एंड फूड बिकम्स अनडिजायरेबल. यू डोंट फील लाइक ईटिंग इट. लाइक क्या होता है, जैसे आपने एक डब्बे में नमकीन रखी है, बहुत दिनों तक अगर वो रखी रह जाए, इट गेट ऑक्सीडाइज्ड और उसमें से स्मेल आने लग जाती है. डोंट फील लाइक हैविंग इट. ठीक है, या बिस्किट से कुछ भी ओपन ऐसे रख दो, फ्राइड चीज को, तो जो उसका ऑयल होता है दैट गेट ऑक्सीडाइज. इनफैक्ट अगर जैसे ऑयल की बॉटल है खत्म होगी, तो कई बार हम इसको रख देते हैं कि हाँ फिर फेंक देंगे. लेकिन अगर बहुत दिन तक वो पड़ी रहे और आप उसको उसके ढक्कन को खोल के स्मेल करते हो, तो उसमें से भी बहुत गंदी सी स्मेल आती है. ठीक है, दैट इज रेंसिडिटी. ठीक है, रेंसिडिटी तो पता है, अब आप इसको प्रिवेंट कैसे कर सकते हो? सो प्रिवेंशन ऑफ रेंसिडिटी कैसे हो सकती है? दैट इज यू कैन ऐड एंटीऑक्सीडेंट्स. लाइक हमने बोला कि ऑक्सीडाइज हो जाता है ऑयल जो है, रेंसिड तब होता है जब वो ऑक्सीडाइज हो जाता है. तो आप क्या कर सकते हो? यू कैन ऐड एंटी ऑक्सीडेंट्स टू इट. एंटी ऑक्सीडेंट क्या करते हैं? उसको ऑक्सीडाइज होने से, स्टेल होने से रोकते हैं. और क्या कर सकते हो? जैसे आप चिप्स के पैकेट खाते हो, तो हम हमेशा ये बोलते हैं ना कि उस पैकेट में हवा ज्यादा होती है, चिप्स कम होते हैं. तो व्हाट इज दैट हवा? दैट इज नाइट्रोजन गैस. व्हाई इज इट पुट देयर? उसको इसीलिए डाला जाता है ताकि वो ऑक्सीडाइज ना हो, चिप्स खराब ना हो. उस हवा को डालने का यही पर्पस है. दैट इज नाइट्रोजन गैस. नाइट्रोजन गैस बहुत अनरिएक्टिव होती है. अब अगर आप अपने एटमोस्फियर में देखो, तो 78% यू गेट नाइट्रोजन ओनली, क्योंकि वो अनरिएक्टिव है. अगर पूरा 100% ऑक्सीजन होता, तो बहुत चीजें ऑक्सीडाइज हो जाती, विच इज नॉट डिजायरेबल. ठीक है, सो वी कैन फ्लश नाइट्रोजन इनटू पैक्ड फूड. ठीक है, ताकि उसकी लाइफ जो है वो थोड़ी बढ़ जाए. ठीक है, सो दिस इज रेंसिडिटी. ओके, इसके
If I ask you, what is the difference between रस्टिंग एंड करोजन, जैसे मैंने आपको बताया कि करोजन जो है किसी भी मेटल का हो सकता है, लेकिन रस्टिंग सिर्फ आयरन की होती है. इट हैपेंस ओनली टू आयरन. आयरन का सिंबल Fe, ठीक है. लेकिन करोजन कैन हैपन विद एनी मेटल. आई एम नॉट राइटिंग द फुल सेंटेंस, यू कैन फ्रेम इट योरसेल्फ. आई एम जस्ट राइटिंग दैट इट कैन हैपन टू एनी मेटल. अच्छा, रस्टिंग में यू नीड वॉटर, पानी होना चाहिए, ठीक है. पानी जब आयरन के साथ रिएक्ट करेगा तब रस्ट बनेगी, ठीक है. लेकिन करोजन में एयर या एसिड लीड्स टू करोजन, ठीक है. एयर या एसिड की प्रेजेंस में करोजन होती है. रस्टिंग के लिए यू नीड वॉटर. अब रस्ट का मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया था, विच इज Fe2O3XH2O, एंड मैंने आपको कलर भी बताया था, रेडिश ब्राउन या ऑरेंजिश कलर इसका रस्ट का होता है, राइट. एंड जो करोजन है इट कुड बी ऑफ एनी कलर, राइट. वो हो सकता है कॉपर में भी, सिल्वर में भी, किसी भी कलर का हो सकता है. कॉपर में आपने देखा ग्रीन कलर का था, सिल्वर में आपने देखा कि वो ब्लैक कलर का था, ठीक है. तो दिस इज डिफरेंस बिटवीन रस्टिंग एंड करोजन. नोटेड डाउन. Raise your hand if you're still writing, or should I raise it? Finish it quickly, beta. Hope you have done it. Okay, so our last topic is water of crystallization. Okay, this is water of crystallization. ओके, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन पहले तो समझ लो कि क्या है. आपने क्रिस्टल्स देखी होंगी, ठीक है. जैसे अगर आप NaCl की भी क्रिस्टल्स देखते हो ना, घर घर पे नमक भी है, तो नमक पाउडर्ड नहीं होता. पाउडर से मतलब समझते हो, जैसे टेलकम पाउडर होता है एकदम स्मूथ. जो सॉल्ट है दैट इज नॉट पाउडर्ड, ठीक है. तो वो पाउडर्ड नहीं है, उसके छोटे छोटे आपको क्रिस्टल्स दिखेंगे, ठीक है. वो जो क्रिस्टल्स हैं
ह्यूज क्रिस्टल्स ऐसे होते हैं जिन क्रिस्टल्स के बीच में वाटर अड्सॉर्ब होता है, वाटर के साथ वो केमिकली कंबाइन किए होते हैं, उन वाटर मॉलिक्यूल्स को जो कि फॉर्मूला के साथ केमिकली या उस क्रिस्टल के साथ केमिकली कंबाइंड है, उसको वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बोलते हैं। ठीक है, वो उन क्रिस्टल्स में कंबाइंड होते हैं बॉन्ड के साथ, ज्वाइंड हैं वो, और वो फॉर्मूला का पार्ट होते हैं। ठीक है, तो आप लिखोगे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के लिए नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स का चार केमिकली कंबाइंड दैट आर केमिकली कंबाइंड इन डेफिनेट मॉलिक्यूलर प्रोपोर्शंस। मतलब क्या? डेफिनेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, ऐसा नहीं कितना भी वाटर मॉलिक्यूल्स उसके साथ कंबाइन किया हुआ है। ठीक है, जैसे आपने सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला पढ़ा होगा, वॉशिंग सोडा जिसको हम बोलते हैं, तो वॉशिंग सोडा में फॉर्मूला Na2CO3.10H2O, तो वो 10 वाटर मॉलिक्यूल सोडियम कार्बोनेट के क्रिस्टल में केमिकली कंबाइंड हैं। ठीक है, वो हाइड्रेटेड सॉल्ट्स भी इसको कहा जाता है। हाइड्रेशन का क्या मतलब होता है? जैसे हम बोलते हैं ना, कीप योरसेल्फ हाइड्रेटेड, मतलब पानी पीते रहो तो आप में वाटर रहेगा, तो वैसे ही क्रिस्टल्स भी हाइड्रेटेड होती है जिनके साथ वाटर केमिकली कंबाइंड होता है। ठीक है, तो हम इसमें लिख सकते हैं दैट दीज वाटर मॉलिक्यूल्स आर प्रेजेंट इन द फॉर्मूला, प्रेजेंट इन द फॉर्मूला। एग्जाम्पल, जैसे हमने वॉशिंग सोडा का लिया, वॉशिंग सोडा इज Na2CO3.10H2O। ठीक है, तो दिस इज केमिकली कंबाइंड विथ सोडियम कार्बोनेट। राइट, सो ये केमिकली कंबाइंड है सोडियम कार्बोनेट के साथ, ये फॉर्मूला में प्रेजेंट है, एंड दीज सॉल्ट्स आर कॉल्ड हाइड्रेटेड सॉल्ट्स। इन सॉल्ट्स को हाइड्रेटेड सॉल्ट बोलते हैं, हाइड्रेशन पानी की प्रेजेंस। ठीक है, एंड दीज वॉटर मॉलिक्यूल्स फॉर्म पार्ट ऑफ द क्रिस्टल। ये वॉटर मॉलिक्यूल्स क्रिस्टल का पार्ट बन जाते हैं क्योंकि केमिकली कंबाइन किए हैं। ठीक है, तो दे बिकम पार्ट ऑफ क्रिस्टल्स। एंड दिस वॉटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इज ऑल्सो नोन एज वॉटर ऑफ हाइड्रेशन। ठीक है, इसको वॉटर ऑफ हाइड्रेशन भी बोलते हो। ठीक है, और आप ऐसा सोच सकते हो कि ये क्रिस्टल्स के बीच में ट्रैप्ड है पानी। यू कैन थिंक अबाउट इट एज वॉटर इनसाइड द क्रिस्टल।
ठीक है, स्टिल के बीच में ये वाटर मॉलिक्यूल्स ट्रैप्ड हो जैसे, ऐसे आप इसको सोच सकते हो। अच्छा, फिर इनका क्या है कि ये वाटर मॉलिक्यूल्स को आप रिमूव भी कर सकते हो। ठीक है, पहले ये फटाफट फिनिश करो, फिर मैं आपको बताती हूँ दो तीन एग्जाम्पल देके कैसे आप उसको रिमूव कर सकते हो और इससे कैसे पता चलेगा कि रिमूव हो गया। How many of you are still writing? Raise your hands. Done? Okay. I'll erase it then. और हम इसमें फिर कुछ examples करेंगे। Okay. जैसे कॉपर सल्फेट होता है CuSO4, तो उसके साथ 5 वाटर मॉलिक्यूल्स वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के फॉर्म में होते हैं। इसको हम हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट बोलते हैं। ठीक है, और ये जो है दिस इज ब्लू इन कलर। ठीक है, जब हम इसको हीट करते हैं, हीट के लिए ये डेल्टा साइन होता है ट्राइंगल। ठीक है, हीट करते हैं तो ये CuSO4 रह जाता है, वाटर मॉलिक्यूल्स निकल जाते हैं, ये हो जाता है व्हाइट इन कलर एंड वी कॉल दिस एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट। ठीक है, इस हीटिंग के प्रोसेस से जो वाटर मॉलिक्यूल्स इसमें से निकलते हैं उस प्रोसेस को बोलते हैं ईफ्लोरेसेंस। ठीक है, आप पढ़ोगे हायर क्लासेस में, दैट इज कॉल्ड ई फ्लोरेसेंस। जरूरत नहीं है, बस नॉलेज के लिए बता रही हूँ। ठीक है, मगर ये पहले ब्लू होता है, जब ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन अगर चली जाएगा तो वो व्हाइट हो जाएगा। सिमिलरली आपने सुना होगा कैल्शियम सल्फेट डॉट 2H2O, वी कॉल दिस जिप्सम। इसको हम बोलते हैं जिप्सम। और अगर मैं इसको 393 केल्विन पे हीट करती हूँ, दिस बिकम्स कैल्शियम सल्फेट डॉट हाफ H2। 1.5 वाटर मॉलिक्यूल इसका निकल जाता है और हाफ वाटर मॉलिक्यूल रह जाता है, एंड दिस बिकम्स POP, प्लास्टर ऑफ पेरिस। जो जब फ्रैक्चर होती है ना बोन, तो POP से वो करते हैं। और ये जो फॉल सीलिंग होती है घरों में, बहुत सुंदर सुंदर डिजाइन और वो फॉल सीलिंग लगी होती है, वो भी POP से बनता है। जैसे बड़ी बड़ी मूवीज जो हिस्टोरिकल वाले, तो उस टाइम के वो फोर्ट थोड़े ना पूरे बनाते हैं, वो POP से बिल्डिंग्स बनाते हैं। ठीक है, और आप इसको और ज्यादा फर्दर हीट करते हो तो ये हाफ वाटर मॉलिक्यूल भी निकल जाता है, और ये जो रह जाता है दैट इज कॉल्ड डेड बर्न्ड प्लास्टर। ठीक है, तो मतलब ये क्या प्रोसेस है, आप इसके वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन को हीट करके रिमूव कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा हमने वॉशिंग सोडा का तो किया ही, कि वॉशिंग सोडा में जो फॉर्मूला है दैट इज Na2CO3.10H2O, उसके भी वाटर मॉलिक्यूल्स को आप रिमूव कर सकते हो हीट करके। तो पहले जब Na2CO3.10H2O होता है, वी कॉल इट वॉशिंग सोडा, बट वंस इट इज हीटेड वी आर जस्ट लेफ्ट विद Na2CO3 एंड वी कॉल इट सोडियम कार्बोनेट। गॉट इट? तो ये प्रोसेस है क्रिस्टलाइज्ड वाटर को रिमूव करने की, जस्ट विद द हेल्प ऑफ हीट। ठीक है, और ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, ये क्रिस्टल्स में केमिकली कंबाइंड हैं, मगर ये डेफिनेट नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं हर सॉल्ट के लिए। और ऐसा जरूरी नहीं है कि हर सॉल्ट हाइड्रेटेड हो, कुछ सॉल्ट्स एनहाइड्रस फॉर्म में ही एग्जिस्ट करते हैं, कुछ सॉल्ट्स हाइड्रेटेड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। और ये सबसे कॉमन वाले सॉल्ट्स हैं जो हम अपनी स्टडीज में आगे पढ़ेंगे, विच आर हाइड्रेटेड। गॉट इट?
Any questions? No? Okay, then let's close the class. Thank you, everybody.